जालन्यात जैन इंग्लिश शाळेच्या मुख्याध्यापिका श्रीमती कुलकर्णी यांचा संगी चेहरा उघड राज्य शिक्षण विभागाचे आदेश धुडकावत जालन्यात मुस्लिम विद्यार्थिनीसोबत केला जातीभेद दहावीच्या परीक्षेत मुस्लिम विद्यार्थिनीला हिजाब काढण्यास भाग पाडल्यानं मुस्लिम शिष्टमंडळाकडून राज्यपालास निवेदन जैन इंग्लिश स्कूलच्या संघी विचारधारेच्या मुख्याध्यापिका सीमा कुलकर्णी यांना निलंबित करण्याची शिष्टमंडळाची मागणी राज्यात दहावी बोर्डाच्या परीक्षेत मुस्लिम विद्यार्थिनींना हिजाब सहित परीक्षा देण्याची राज्य शासनाच्या शिक्षण विभागाकडून अधिकृत परवाना असताना देखील जालन्यात मात्र संघी विचारधारेच्या मुख्याध्यापिका श्रीमती सीमा कुलकर्णी यांनी राज्य शासनाच्या आदेशाला धुडकावत मुस्लिम विद्यार्थिनींना शुक्रवारी उर्दू भाषेच्या पेपर प्रसंगी मुस्लिम विद्यार्थिनींना जैन इंग्लिश शालेत प्रसार परीक्षार्थी विद्यार्थिनीशी वाद घालून हिजाब उतरवायला लावला दरम्यान या विद्यार्थिनीने हा प्रकार घरी आल्यावर आपल्या पालकांना सांगितल्यानंतर मुस्लिम समाजाच्या शिष्टमंडळानं जिल्हा आणि पोलीस प्रशासनाच्या मध्यस्थीनं राज्यपालांकडे तक्रार केली आहे सदर प्रकाराला जबाबदार कारवाई करण्याची मागणी शेख अब्दुल हमीद सय्यद अजहर आरेफ खान शेख वसीम शेख जाफर इरफान खान दिलावर खान यांनी केली पोलीस स्टेशन सदर सदरविहार पोलीस मार्फत माननीय राज्यपाल साहेब मुख्यमंत्री साहेब उपमुख्यमंत्री साहेब शिक्षण मंत्री साहब और शिक्षण अधिकारी जिला अधिकारी और एसपी साहब जालना जिला और डी साहब जालना शहर इनके मार्फ़त राज्यपाल साहब को एक निवेदन दिया आएगी कि कल दसवीं बोर्ड की जो पूरा परीक्षा शुरू हुई जालना शहर के अंदर तो कुछ मुस्लिम उर्दू कल उर्दू विषय का पेपर था तो बच्चे कल उर्दू पेपर देने के लिए इंग्लिश जैन स्कूल में गए थे वहाँ पर के प्रिंसिपल मैडम ने जो है तो उनको हॉल में बैठने के बाद वापस हॉल में से नीचे बुलाया और उनको बुला कर कहा कि आपको जो है तो बुरख़ा और इसका आपका उतारना पड़ेगा बच्चियों ने कहा कि मैडम हमारे पास में नक्ल वगैरह कुछ भी नहीं आप हमारी तलाशी चेकिंग कर सकते लेडीज़ मार्फत लेडीज़ पुलिस के मार्फत आप चेकिंग कीजिए या आपकी लेडीज़ कर्मचारी के मार्फत आप हमारी चेकिंग कीजिए लेकिन मैडम ने कहा कि चेकिंग करने के बाद भी मैडम ने कहा कि आपको बुरखा और इसका आपका उतारना पड़ेगा वरना मैं जो है तो आपको एक परीक्षा नहीं देने दूंगी इस विषय में हम जो है तो सर के यहाँ निवेदन देने के लिए आए थे इनके मार्फत हमने जो है तो इन मैंने जो पहले जिक्र किया उनको जो है तो हमने निवेदन देने की कोशिश की है क्या, रही है क्या? क्या हमारी मांगनी ये है कि राज्यपाल साहब से और मुख्यमंत्री साहब से जब शिक्षण अधि शिक्षण मंत्री का जो है तो जी है इसके अंदर के जो है तो बुरका पहनकर जो है तो मुस्लिम युवतियाँ जो है तो परीक्षा दे सकती है लेकिन शिक्षण अधिकारी शिक्षण मंत्री के आदेश को धुड़का कर जैन इंग्लिश की जैन इंग्लिश स्कूल की प्राचार्य सीमा कुलकर्णी मैडम ने जो है तो उनके आदेश का उल्लंघन किया है तो हम ये चाहते हैं कि शिक्षण मंत्री साहब से ये गुजारिश है कि इनके ऊपर जो है तो सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और इंग्लिश जैन स्कूल की मान्यता रद्द की जाए और मैडम के ऊपर कड़क कार्रवाई करके उनको जो है तो निलंबन किया जाए उनका निलंबन किया जाए और जहाँ भी अगर ऐसी कोई घटना होती है पूरे महाराष्ट्र के अंदर तो वहाँ भी जो है तो ऐसी कार्रवाई की जाए कौन्से, कौन्से, कौन्से में ऐसा प्रकार तो हमारे निर्देशन में जैन इंग्लिश स्कूल में और इस, एस बी स्कूल में ये दोनों स्कूल में ऐसे आया है क्या नाम मेरा नाम शेख अब्दुल हमीद समाज सेवक और मेरे साथ मांगनी होती है वो एक हाजी अब्दुल हमीद सैयद अजहर शेख वसीम यांच्यासह काही मुस्लिम समाजातील शिष्टमंडळांनी एक निवेदन दिलेलं आहे त्यांनामध्ये असं म्हणणं आहे की काल एकवीस फेब्रुवारी दोन हजार पंचवीसला उर् दहावीच्या उर्दू पेपरच्या दरम्यान जैन जैन इंग्लिश स्कूल येथे परीक्षार्थींकडून परीक्षार्थी गेले ते असताना तेथील महिला प्राचार्य यांनी त्यांचा बुरखा आणि ज हिजाब काढून त्यांची तपासणी केली आहे असा त्यांचा आक्षेप आहे आणि त्याबद्दल ते त्यांनी त्यांच्या भावना दुखावल्या आहेत असं एक निवेदन पोलीस स्टेशनला प्राप्त झालेलं आहे तर त्याप्रमाणे आपण जे काही नियमानुसार त्यांच्या विभागाशी संपर्क करून आणि जे करू नियमात आहे त्यानुसार कारवाई करूया